मातृभूमि न्यूज मातृभूमि की आवाज मातृभूमि के लिए સુરતના પુણા વિસ્તારમાં ભાગ્યોદય ઇન્ડસ્ટ્રીઝમાં આવેલા એમ્બ્રોઇડરીના કારખાનામાં પૂરો કારેગરી ઘુસીને ઓફિસના કાચ પર ત્રણ રાઉન્ડ ફાયરિંગ કરવા સાથે તોડફોડ કરીને આતંક મચાવ્યો કારીગરોને કામ નહીં કરવા દબાણ કરવા સાથે ધમકાવીને લાપા પણ માર્યા હતા અને દસ હજારથી વધુની લૂંટ પણ ચલાવી દોઢ વર્ષ પહેલા કારખાના માલિકે નોકરીમાંથી કાઢી મૂકવા બાબતની દાદ રાખીને પૂર્વ કારીગરે આ કારસ્થાન કર્યું હતું ત્યારબાદ ભાગી ગયા હતા પોલીસ દ્વારા આપેલા એક આરોપીને ઝડપી પાડવામાં આવ્યા હતા જ્યારે ફાયરિંગ કરનાર મુખ્ય આરોપી ભાગીને બિહારના ગયા શહેર ખાતે

वहां से सीसीटीवी तोड़ता है वहां के लोगों को गाली गलौज करता है धमकी देता है जान से मारने की और फिर वहां से जाके बाहर निकल के वो फरार हो जाता है आ, इस मामले की पूरी गंभीरता को देखते हुए हमने उस समय आर्म्स एक्ट और बी के तहत एफ दाखिल किया था और टीम तो उस दिन से ही कॉन्टीन्यूस वॉच पे थी और हमें टेक्निकल और ह्यूमन इंटेलिजेंस से ये पता चला कि ये आ, जो आरोपी है वो किसी और तरीके से बिहार के किसी जिले से आ, आ, गया जिले से वहाँ से भी इसको धमकी धाक धमकी दे रहा है आरोपी को तो किसी और के फोन से भी इसको जान से मारने की धमकी दे रहा है आ, इसलिए हमने तुरंत एक टीम बिहार में रवाना किया और वहाँ पर टीम जाके दस दिन से ऊपर वहाँ पे स्टे किया उस टीम ने और लोगों से मिलके बात बात करके वहाँ पे लोकल सोर्सेज को डेवलप करके वहां से इस दिलीप सिंह उर्फ अर्जुन सिंह को जो कि उम्र छत्तीस भेलवा गांव हिसुआ पुलिस स्टेशन बिहार वहाँ लोकल पुलिस की भी मदद लेके वहाँ से गया गई टीम और गया में जाके इसको अरेस्ट किया गया और इसको यहाँ पे लाया गया और अभी फिलहाल ये पुलिस कस्टडी में है खूब टोका समय में मतृभूमि न्यूज ओटीटी प्लेटफॉर्म ने मेगा सिटी में केबल नेटवर्क साथ जैसे तो जोता रहो मतृभूमि न्यूज